नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल पावर तक में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमारे पास एक ल्यूमिनस कंपनी का यूपीएस है जो कि एलबी मॉडल है, थोड़ा सा पुराना मॉडल है। इसका मॉडल नंबर होगा 875 करके। इसकी दोस्तों जो समस्या है, जो इसकी पीसीबी होती है, यहाँ पे ये बर्न हो चुकी है। यहाँ पे आप देख सकते हो, इस पे जो इसके कैपेसिटर लगे होते हैं यहाँ से भी बर्न हो गए हैं। और दोस्तों, अगर हम इसके बैक सॉकेट की बात करें, बैक इसमें बोर्ड में, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये पूरी तरीके से जल गई है, पूरी तरीके से बर्न हो चुकी है। तो आज दोस्तों इसी पीसीबी को हम रिपेयर करेंगे। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों हमने अपने पीसीबी को अच्छे से ओपन कर लिया है। यहाँ से आपको ऊपर से उतना जला हुआ नहीं दिखेगा, लेकिन अगर हम इसे नीचे की ओर से देखें तो यहाँ पे आप देख सकते हो इतना एरिया पूरा लेके यहाँ पे आपका जला हुआ दिख रहा है। तो सबसे पहले दोस्तों इसको वॉश कर लेते हैं। तो दोस्तों, वॉश करने के लिए आपके पास थिनर होनी चाहिए या फिर आप पेट्रोल से भी इसे अच्छे से वॉश करके सुखा सकते हो। तो हम पहले इसको अच्छे से साफ़ करेंगे ताकि जो इनकी प्रिंट जली हुई है ये हमें पता लग जाए कि ये हमारी इतनी ही जली हुई है या फिर हमारा आगे से भी कोई प्रिंट ब्रेक है या फिर जल गया है। तो चलिए इसको पहले अच्छे से साफ़ कर लेते हैं, अच्छे से इसको वॉश कर लेते हैं, उसके बाद अभी चेक करते हैं। दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हो हमने इसे अच्छे से वॉश कर दिया है। यहाँ पे इसकी जो प्रिंटें होती हैं, पूरी साइड की प्रिंट नहीं जली हुई है, केवल ये धुएं से हमारा काला हो गया था इधर से। बाकी इधर से जो हमारी आउटपुट जहाँ से हम लेते हैं और जहाँ हमारी ट्रांसफार्मर की 260 वोल्ट की सप्लाई कनेक्ट होती है, वो एरिया, वो जितनी प्रिंट होती हैं यहाँ से यहाँ तक ये सारी जल चुकी हैं। लेकिन इन प्रिंटों को हम दोबारा बनाएंगे और उसके बाद हम पीसीबी को ऑन करेंगे। तो सबसे पहले हम जितने हमारे कंपोनेंट जले हुए दिख रहे हैं, जैसे कि हमारा कैपेसिटर हो गया और ये रिले थोड़ी जली हुई दिख रही है, इसे हम पहले बाहर कर लेते हैं। उसके बाद एक एक करके हमारे जितने कंपोनेंट जले होते हैं, जैसे कि आप देख रहे हो, एक हमारे पास इस टाइप का जला हुआ इसी पीसीबी का है। एक एक करके जितने कंपोनेंट हमारे जल गए हैं हम उन्हें दोबारा लगाएंगे। तो चलिए पहले जले हुए कंपोनेंट को बाहर कर लेते हैं। तो दोस्तों, जो हमारे कंपोनेंट जले थे वो हमने बाहर कर लिए। हमारी जो रिले होती है यहाँ पे भी पूरी तरीके से जल गई है, इसका फाइबर जल गया है। ये भी चल जाएगी, लेकिन हम इसमें नया डालेंगे, बाद में कोई रिस्क नहीं तो फिर हो सकता है 1-2 दिन चलने के बाद में ये ख़राब हो जाए। तो इसमें हम ये नया लगाने वाले हैं। और ये जो हमारे छोटे छोटे आप देख रहे हो कैपेसिटर, ये भी जल गए हैं, तो इन्हें भी हम दूसरा चेंज कर देंगे। कंपोनेंट को हमने बाहर कर लिया है जो हमारे जले हुए थे। और अब हमने यहाँ पे जो इसकी प्रिंट जितनी जली हुई है इसको हम साफ़ कर लेंगे अच्छे से। यहाँ पे आप देख सकते हो, क्योंकि आपको इसे साफ़ करना बहुत ही ज़रूरी है। नहीं तो अगर इसकी प्रिंट एक दूसरे से टच रहेगी तो आप जैसे ही अपना इन्वर्टर ऑन करोगे, ये खट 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 की आवाज़ ये करना स्टार्ट कर देगा। तो आप इसे जितना जल गया है आप इसे अच्छी तरीके से साफ़ कर लीजिए, उसके बाद आप कंपोनेंट को डालिए। तो हम इसे अच्छे से साफ़ कर देंगे। तो दोस्तों, यहाँ पे जो हमारे कंपोनेंट जल गए थे यहाँ पे हमने उन्हें दूसरा लगा दिया है। यहाँ पे आप देख सकते हो हमने रिले को भी चेंज कर दिया है, और ये जो हमारे दोनों छोटे वाले कैपेसिटर थे हमने इन्हें भी चेंज कर दिया है। इन्हें हमने यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है। अभी इसके नीचे से सोल्डिंग नहीं हो पाई है। यहाँ पे आप देख सकते हो जो इसका वो प्रिंट हमने यहाँ से कट करके निकाल दिया है। अब हम वायर से प्रिंट बनाएंगे। तो आपके पास 1.5 mm का वायर कम से कम होना चाहिए, उसी से दोस्तों हम प्रिंट बनाएंगे अपनी। तो यहाँ पे प्रिंट आप देख सकते हो, जो हमारी फर्स्ट प्रिंट है वो एकदम सेफ़ है। फर्स्ट प्रिंट जो कि हमारी होगी न्यूट्रल की, एकदम सेफ़ है, ये सेफ बच गई है, ये नहीं चली है। सेकंड वाला जो हमारा लेग होगा कनेक्टर का, ये खाली रहेगा, ये हमारा अनयूज्ड है, इसका कोई यूज नहीं किया गया है, ये खाली है। उसके बाद ये जो हमारा थर्ड वाला है ये हमारा होगा चार्जिंग का। ये भी आप देख सकते हो, ये पूरी तरीके से यहाँ से इसमें भी कोई हमारा प्रिंट नहीं ब्रेक हुआ है। उसके साइड में ये हमारा हो गया लाइन इन का है, यानी हमारी 220 जो हमारी लाइन इन होगी दोस्तों उसकी प्रिंट है। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो ये भी पूरी तरीके से सेफ बच गई है। इसके बगल वाली प्रिंट जली है, लेकिन ये पूरी तरीके से सेफ है। यहाँ आने के बाद
ये ख़त्म हो गई है। एक रेजिस्टेंस के थ्रू यहाँ सप्लाई दे दी गई है, इसके आगे हमारा कोई प्रिंट नहीं है। तो यहाँ आने के बाद ये ख़त्म हो गई है। उसके बाद जो ये हमारी बचेगी, एक बचेगी इन्वर्टर की, और उसके बाद ये हम जहाँ से आउटपुट लेते हैं लाइन आउटपुट, यहाँ पे आप देख सकते हो यही 2 प्रिंट जली है दोस्तों। तो हमारी दोस्तों जो इन्वर्टर वाली है उस पर हम देंगे, जो रिले की हमारी ये लेग है, आपको दिखा दूँ थोड़ा पास से। यहाँ पे जो हमारे रिले की लेग है, यहीं से इसकी सप्लाई यहाँ पे डायरेक्ट आई हुई थी, यहाँ पे जो जल गई प्रिंट। तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ रिले से यहाँ पे सप्लाई दे देंगे। तो हमारे पास अभी एक टुकड़ा है 1.5 mm वायर का, तो उसी से ये प्रिंट ये बना लेते हैं। उसके बाद इसके जो साइड वाली प्रिंट है इसको भी बनाते हैं। तो चलिए इसको पहले जोड़ लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे हमारा जो चार्जिंग वाला सेक्शन जला था, चार्जिंग वाली प्रिंट जली थी, हमने वायर से यहाँ पे बना ली है। दूसरी वाली जो प्रिंट हमारी जली हुई बची है, ये हमारी आउटपुट लाइन की है, जहाँ से हम आउटपुट यूज़ करते हैं। तो यहाँ से हम एक वायर से इसे भी बना लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो 2 जम्फर आपका लगा होगा, तो यहाँ से दोस्तों इसकी सप्लाई आपको मिल जाएगी। यहाँ से आपको कनेक्ट करके यहाँ पे आ जाना है। जो आपका कैपेसिटर लगा होगा उस पर, छोटा वाला जो जल गया था हमारा, यहाँ पे आपको दिखाने की कोशिश करूँगा। ये अभी इसकी लेग आपको दिख जाएगी, शायद दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, यहाँ पे आ जाएगी। और उसके बाद में दोस्तों एक लेग आपको यहाँ पे दिख रही होगी, जो छोटे वाले कैपेसिटर की है, 2 लगे होंगे, यहाँ पे आ जाएगी। उसके बाद यहाँ पे हमारी यहाँ आ जाएगी, और यहाँ पे हम इसको सप्लाई दे देंगे। तो चलिए इसको भी प्रिंट बना लेते हैं। जिस तरीके से हमने इसको बनाया उसी तरीके से सेम इसको हम भी बना लेते हैं। बाद में दोस्तों मैं अभी आपको डिस्प्ले पे इसका प्रिंट शो करूँगा। यहाँ पे आपको वॉलपेपर में दिख रहा होगा। हमने आपको ऐसे ही बनाना है। अगर आपको इस तरीके से नहीं समझ में आता वीडियो में, तो मैं आपको यहाँ पे प्रिंट भी शो कर रहा हूँ, आप उससे भी देख के जोड़ सकते हो। तो इसको भी कनेक्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हमने सारे प्रिंट को अच्छे से, जो हमारी प्रिंट जली हुई थी, हमने उसे अच्छे से कनेक्ट कर दिया है। यहाँ पे आप देख सकते हो अब हमारी पीसीबी पूरी तरीके से टेस्टिंग के लिए तैयार हो चुकी है। यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से। तो अब ये हमारी पीसीबी टेस्टिंग के लिए तैयार हो चुकी है। चलिए अब इसे अपने इन्वर्टर यूपीएस के अंदर कनेक्ट करके उसके बाद चेक करते हैं। तो दोस्तों पीसीबी को हमने अपने यूपीएस के अंदर अच्छे से कनेक्ट कर लिया है, और अब हम चेक करेंगे। तो चलिए इसे बैटरी के साथ कनेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ से दोस्तों पॉजिटिव वायर हमने यहाँ से पहले से ही कनेक्ट की हुई है, और हम नेगेटिव को यहाँ पे कनेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा नेगेटिव कनेक्ट हो चुका है, और ये देखिए यूपीएस ऑन की एलईडी तुरंत ग्लो कर गई। और अब हम सबसे पहले इसका आउटपुट चेक कर लेते हैं। तो आउटपुट चेक करने के लिए एक छोटा सा बल्ब हमारे पास, ये इसी से हम इसकी आउटपुट चेक करेंगे। बैक सॉकेट आउटपुट में यहाँ से हम कनेक्ट करते हैं। ये देखिए बल्ब हमारा अच्छी तरीके से ऑन हो रहा है, काम कर रहा है। आउटपुट इसे की हमको अच्छे तरीके से मिलने लगी। अब एक बार हम इसकी चार्जिंग भी चेक कर लेते हैं। तो चार्जिंग को चेक करने के लिए यहाँ पे इसकी जो मेन है 220, यहाँ पे कनेक्ट कर देते हैं बोर्ड में। तो यहाँ पे हमने कनेक्ट कर दी। मेन सोन यहाँ पे हमारा हो चुका है। चार्जिंग अभी 2 3 4 5 सेकेंड बाद अभी आ जाएगी। तो ये देखिए चार्जिंग भी आ गई। और यहाँ पे दोस्तों अगर हम एम्पियर मीटर में देखें, तो ये देखिए बैटरी अभी हमारी फुल है, इसलिए इसका एम्पियर थोड़ा सा आपको कम दिख रहा है, 10 एम्पियर से कम। ये देखिए चार्ज भी होने लगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप भी ठीक कर सकते हो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक करिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में कोई नई फॉल्ट और कई नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।